دعائے ظہور امام زمن علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی الحجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائے فی آز الساعات وفی کل الساعۃ من ساعۃ الليل والنهار ولیا وحافظا قائدا للمسجد اینا الطاعات یا رب محمد وال محمد یا صاحب الزمان ادرکنی ادرک باز بلند صلوات نعرہ تکبیر نبی کافی مجمع ہے جن پوری کائنات نو بنایا ہے میں اس ہستی دا نام چاہیا ہے جڑا پوری کائنات دا چاچا مالک ہے جڑا وہ مخلوق کے اس تے واجب زبان رکھدا تا توحید دی گواہی اچ آواز نال دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اس ہستی دا بابا نا چاہیا جیندی وجہ تو تانو سانو شکل انسانی ملی اس ہستی دا قبلہ نا چاہیا جیندا بندہ کلمہ نہ پڑھے بندہ مسلمان نہیں بڑھدا جڑا بندہ زبان رکھدا اس تے واجب رسالت دی گواہی اچ آواز نال دیو نعرہ رسالت نعرہ حیدری ہر عالم دین ذاکر دے منہ چ سنیا علی بادشاہ دا نام چاون نال ختم قران دا ثواب اے تو سبھی عبادت کرو ہاتھ بلندن اونچے آواز نہ بولو یک زباں کے نعرہ اے حیدری حسینیات نہیں بھی کافی بیٹھے ہو اے نام چاہو جو لوگوں نو پتہ لگے اج حسینی کٹھے نے حسینیات یزیدیات اہل بیت دشمن تلانات کون فز ملعون تلانات شمر شکی تلانات ابن ملجم ملعون تلانات پاک مزم سین دے دشمن تلانات پاک سین دی عظمت تے بواز بلند صلوات اللہ دعا ہے مالک کونو مکان تسا آزاد آراں دا اس پاک ذکر ٹریا مالک قبول فرمائے بانیاں نے مجلس میرے بھائیاں دا لنگر خرچ خرجات نیازاں ساڈا پڑیا آزاداراں دی پاک عبادت بارہویں سرکار اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے میرا کریم اللہ حاضرین محفل دے شرعی حاجات پورے فرما جو مومن بیمار ہیں مالک صحت کلی عطا فرما آمین سارے آکھی کرو کیونکہ اج کسے واسطے آمین اکس ہو تو کل کوئی تواڈے واسطے ہی اکس ہی اور جداں کوئی بندہ بابا آمین نہیں آتا مالک دا واسطے ہے ملائکہ جی خالق ونجو اس بندے نو آکھو جداں منگنا نہ وی وہ جھکیا کیوں ہے میرا کریم اللہ حاضرین محفل دے شرعی حاجات پورے فرما جو بیمار ان بیمار کربلا دی بیماری دے صدقہ مالک صحت کلی عطا فرما بھائی سمر عباس دی مالک زندگی دراز فرما عقیل عباس ملغانی صاحب دے مالک درجات بلند فرما چاچا جواد خان نو مالک صحت کلی عطا فرما اور جتنی دعائیں دل چن مالک ساڑیاں قبول فرما اس وقت تک کسے مومن نو موت نہ دیویں جب تک 14 دی زیارت نصیب نہ ہو لکھاں جو اک دعا مالک ساڑے وارث حقیقی حجت خدا سرکار امام زمن دا جل ظہور پنو فرمائے ساری دعاؤں دی قبولیت واسطے اونچے آواز نہ مل کے صلوات اجازت ہوئے تو بابا جناب دے دل دے نور محلے چقیدت دا مصلا وچھا کے دو نفل شکرانے دے پڑھنا وا جی عشق دی نماز قضا نہ اسی صلوات ہدیہ کرو اونچے آواز نہ مل کے تو سبھی اتنے آ جاؤ ایک ماحول بن جا سی بابا جڑے پیچھا بیٹھے ہو اگا آ جاؤ بابا کیونکہ بابا نمازی وہ چنگا لگتا ہے گھر دے نال مسجد ہوئے بندہ گھر وچ نماز نہ پڑھے مسجد وائیں پڑھے ایں گل ہے بابا تے جدا مسجد جاؤ اتنے ایک شرط ہے نمازی واسطے کہ پہلے اگلی صف مکمل کرو تساں ذکر حسین چائے بیٹھے ہو ایک گیپ نہیں ہونا چاہیے تھوڑا تھوڑا حل ہونا بابا یہ نزدیک ہو جڑے باہر بندے آ جا سن رستہ مل جا سی بسم اللہ اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ہے جی نوکری پاک شروع کرا ہاتھ کھولو چا بابا حسین دے آزادار دا بابا جی بہو مقام بلند دے جس بندے واسطے چوتھا امام قبلہ اٹھی کھلو میں انہوں آدھن حسین دا آزادار ایڈا مقام ہوئے
होवे हुसैन दा आजादार जदा जिक्र च आया कर वजू करके आया कर इतना इमाम बारगाह च बैठा कर ये ना समझा कर तू कल्ला बैठा इतना तेरे नाल मलाइका पांदे इन्हें गल बाबा हुसैन दे आजादार दा मकाम है बंदे दी बाबा जी वड्डे बंदे ऐसे चो थोड़ी पहुँच होवे किबला उन्हां दी कायनात ते तक नहीं पौंदी जी मेरी ऐसे चो नाल इतना वड्डा तल्लक है तवज्जो है बंदे दी एस पी दे नाल गल होवे एस पी नाल बड़ा तल्लक होवे लोगों नूं फखर नाल आदन जी मेरी एस पी थोड़ी तल्लक है कहें दा कोई काम होवे मैनूं दस्या है खान साहब मैं थोड़ा काम करै सां बंदे एम पी तवज्जो है बाबा सारे की बंदे बाबा एम पी ए दे सिरां दी बह वञण छे महीने कहें घर बाण न दिसन जी मेरी एम पी ए थोड़ी पहुँचे मैं एम पी ए दे सिरां दी बहंदा तू हुसैन दा आजाद आ रहे अपना मकाम न वञा जदा घरों टुर के मजलिस हुसैन च आना है इतना बह के जदा बहर वहना दुनिया नूं फखर नाल दस्या कर बंदे खुदा थोड़ी खाकी बंदे थोड़ी पहुँचे मेरी चौदह थोड़ी पहुँचे एम पी ए खाकी बंदा तेरे वर्गा इंसान है वो भी गंदम की रोटी खाँदा तू ही उवा खाँदा है उते नाल जदा वो बंदा बवे उहदी कायनात ते तक नहीं पौंदी तू ही फखर करके दस्या कर अज मेरे कट्ठे अली आ या कीदा छोड़ के मलाइका जिक्र ने नहीं आंदे नबी नहीं आंदे जे ए अकीदा रखना ही तो वत आंदे ने मेंबर ते खलो के गजन फरफीक लोहार ऐलान करके खड़ा दे अगर करबला दी सवारी न होंदी सर चाहो मैं बंदा वेखना जिला चुपदा बादशाह किबला अगर करबला दी सवारी न होंदी खुदा नाल कहंदी वी यारी न होंदी बाबा शहर जाओ तो दफ्तर लिखे हुए सफाई नस्फ ईमान है सफाई नस्फ ईमान है हॉस्पिटल जाओ दीवार से लिखे हुए सफाई नस्फ ईमान है एक गल जेन चो तो मेरी सत्र का पता लग वैसी मैं क्या अगर करबला दी सवारी न होंदी खुदा नाल कहंदी वी यारी न होंदी सफाई नस्फ ईमान हरगज ना होंदी जे फिजा दे हाथ वे गुहारी ना होंदी अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे क्या बात है भाई मुतमैन हो गया बाबा एक सलवात ऊंचे आवाज ना बिल के पढ़ उस मालिक का शुक्रिया अदा कर जिस तेन अशरफुल मखलूकात बनाया है सोहनी शक्ल बाबा सोहने हथ पैर वड्डा मालिक का शुक्रिया अदा कर जिस तेन मुहम्मद जैसा नबी कुरान जैसी किताब और बारह इमाम की पहचान अदा की ऐसे रहबर तेरे वास्ते बाबा तवज्जो मेरे पास रखो ऐसे रहबर मालिक तेरे वास्ते भेजे न जेड़े तेरी बख्शिश का जरिया इन्हों मन इन्हों बारे सोच नहीं जिन्हें तेरी खातिर अपने घर लुटा दिते बंदे बाबा जी सफर वजना हो दुए मुल्क बंदे पता तो ही कदा ही ना कदा ही मैं वतन वाला सा हुसैन ओ गरीब है जै वतन छोड़िया ये पता ही कोई ना मैं वल सा ही या कोई ना नौकरा दियाँ पर मैं दो वैन पढ़ने बुजुर्गों उन्होंने गुरबत के दो वैन जिन्हों के जंदरे लगे तो चाबियां ना मिलिया हुक्म की तामील है मैं लफ्ज आख्या बाबा मैं नौकरा अल्लाह जाने मैं समझा नहीं सके मैं आख्या उन्होंने गुरबत के वैन जिन्हों के जंदरे लगे तो चाबियां ना मिलिया ये लफ्ज पंजी रजाबा ठोकर न्याज बेग मलिक फकीर दे जलसे दे मैं लफ्ज आख्या एक सैयद मेरी बाबा मजलिस से उठा वेख्या गजन फरफीक अगर चाबियां मिलवें दियाँ सैदा का कोई बच गया ताले खोलने जिस हुसैन दे बाग ते दा मुहर्रम लुट पई है कौन बच मैं नौ करा बाबा साल दे बाद हर उजड़े चमन ते बहार आँदी है खिजां दे बाद बहार बहार दे बाद खिजां मलगाणी वस्ती गिरद नवाद आजाद आ रहे बैठे हो जिन्होंने अग लुटिया वह भी वस पे जिन्होंने पानी लुटिया वह भी वस पे नहीं उठियां तो बतूल दिया धीया मुसलमान ऐसे रंग च उजाड़े बतूल दिया धीया का घर खुदा दी कसम वसद आन तो जगत सोने जो उजड़न तो कबर नाल कबर ही नहीं रही भलो हों लफ्जन बाबा रवाण वास्ते पत्थर नहीं होंगे मुसलमान केड़ा अजर रिसालत दिता ही नबी नू खुदा की कसम है बाबा जी दुनिया से ताजीमा डसेंदा रही नबी दे टुर वंजन दे बाद 75 या 90 दिहाड़ा जिंदा रही जे थोड़ी जींदी रही दुए हथ पास दया रो रो के आख्या बाबा मेरा मोहसिन शहीद हो बाबा नमाज तो बाद औखा पाक सैन जख्म तो हथ जाव्या आसमान आले पासे वेख के रो के आख्या करीम अल्लाह हिक ता दे
एक दिहाड़े धियाँ पूछे अम्मा साढ़े हसन हुसैन ज बिरा ए मालिक तू केशा मंगदी रो के आख्या मालिक तो मंगदी हाँ कोई हिक दे जैसे रोक तू मेरी आलिया का बुरका बच वे सारे आजादार जोरियां फैलाओ मैं तो गुरबत दे बहन पड़ा आया न मालिक बहारा उजड़े चमन एक थोड़ी घटा फैलाओ दूर दराज तो सफर करके आया ना परचावन ते उन्हें मुकान दे आऊं जन भिरा दी लाश ते रोवन कहे ना नौकर नौकर जड़ी बीबी आदि आई अली दी धिया सैयद दादिया वड़ी परदादा वाह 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 अल्लाह पुरुषा का बोल आया जो मुकानी बन के बैठ जड़ी बीबी आदि आई अली दी धिया अल्लाह पुरुषा कबूल मैं ना करम धीं दे परदे सलामत होनी बाबा लख फिर आखा हुसैन दे आजादार है बैठे हो घरों तुरे उस मुकान दे आऊं जन बिरा दी लाश ते रोवन कह नहीं दिता हुसैन लदा करा तेरी मिन्नत पिया करे ना जदा घरों टुर के आया इस दरवाजे चु दाखिल होया कर इंजे समझिया कर सामने करबला है 72 जनाजा है जिन्हें दफनावना हो शाम वाह वाह चादर रोवन जो आया वस्ता दौरा मदीने दा शहरा अली बादशाह दी हवेलिया कुरान पढ़ती जाते अली बादशाह दी धी नूं नींद आ गई है कहंदी दीद पईए जिहड़ा रोंद होया कहे नूं नहीं वेख सकदा इं आया जिवें छेत तों पानियां दा हुसैन हथां दे नाल छां बनाई पसीना गरम जो डठा बतूल दी धी दे चेहरे ते आया है इं तड़प के उठिए फिरा आले पासे वेख क्या दी हुसैन बेमोस में उधार वदा चढ़े हकल मार क्या दिए जे तू अली दा पुत्र है मैं बतूल दी धी आ बीबी रो क्या दिए हुसैन मैं तेरा उधार लै सा ओ मलगाणी बस्ती आले उधार दा नाम आया शबीर मिट्टी ते बैठा है हकल मार क्या दा तू उधार दी गल करे नी मैं दुआ मंगदा जदा धूप ते आ शाला दुनिया ते कोई ना भलो यार बिस्मिल्लाह मैं ना करा गरीब आदा दुआ मंगदा जदा मैं थोपते हो आशाला दुनिया ते कोई ना होवे हकल मार क्या दिए शबीर मैं बतूल दी धीया तेरा उधार लहसा इमाम दवाज दंदा किवे लहसे रो क्या दिए शबीर जदा थोपते हो से मैं गाजी नु भेजे सा सैयदा दा भैन जदा मैं थोपते हो बनाए ओ गाजी दे बाजू नहीं रोवणा दा थका बैठा गर्मी है धीया दे पर्दे होनी मैं लख फेरी आगा हगल मार क्या दिए मैं गाजी नू भिजे सा इमाम फरमाया भेण जदा मैं धुप ते होना गाजी दे बाजू कलम हो जाने हगल मार क्या दिए शबीर गाजी नोया मैं अकबर नू भिजे सा अकबर नोया मैं कासिम नू भिजे सा इमाम मातम कर क्या दा भेण जदा मैं धुप ते होना है ना अकबर होना है ना कासिम होना है हगल मार क्या दिए शबीर वादवी तेरा उधार लै सा सैयदा फेर किवे लहे से आवाजा दा जदा धोपते हो से मैं चादर नल छा बने सा छैया दादा भेण जदा मैं धोपते हो बनाए ओ तेरे सर ते चादर है तो कर सकना है तो कर सकना बाबा नौकरां धीआं दे परदे सलामत होनी इमाम दवाज दंदा जदा मैं धोपते होना तेरे सर ते चादर कोई नहीं होनी हुण चार कदम पिछाट गई रुनी है अकल मार क्या दिए शबीर बतूल दी धी तेरा वद भी उधार लहे सी इमाम फरमाया किवें लहे से आवाजां दा जदा धोपते हो से मैं हत्थां दे नाल छां बणै सा छैया दादा जदा मैं धोपते होना है ओ तेरे हाथ पसे गर्दन बधे कातल दी
मिनता करके आखे मैनू रोवन दे मैं कुठे दी भैं इबादत का मुकम्मल नबिया दे सुल्तान नबी दा फरमान हर महफिल मजलिस नूं ज़ीनत दियो मेरे बिरा अली दे फज़ल नाल अखा साफ करके एक सलवात उच्चे आवाज ना मिले नैने सलवात सारे नूं आदी सारे उच्चे आवाज ना मिल के सलवात इमाम ज़माना तुहाडा टुरा कबूल फरमावे मौलत वसदा रखे खुश किस्मत कौम शिया जिसनों अल्लाह बहरा रहबर अता किते बाबा तवज्जो है अल्लाह थोड़ी जिंदगी एक सलवात पढ़ो ना ऊंची आवाज ना क्योंकि भाई समर दे हुक्म दी तामील च बड़ा लंबा सफर किया ते चलो थोड़ी ज़ियारतां दा शर्फ हो गया अज ड्यूटी दी साएं कल दी साएं ते साल दे बाद चलो ये पता लगता है जनाब के चेहर की ज़ियारत तो हो गई तो हुसैन दे अज़ादार दे बाबा जी चेहरे की ज़ियारत करना ही सवाब है मौला थोड़ी जिंदगी करे से पढ़ो ना सलवात ऊंचे आवाज़ ना बिल के मैं क्या कुरान दा जै नज़ूल पा लाए चाचा तवज्जो है कुरान दा जै नज़ूल पा लाए उस जिंदगी भर असूल पा लाए कायनात पूरी नबी पलेंदा है अली दे बाबे रसूल पा लाए वाह वाह नहीं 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 बिस्मिल्लाह समर भाई थको या नारा नहीं बिस्मिल्लाह अल्लाह थोड़ी जिंदगी बाबा जी मैं गज़नफ़र रफीक लोहार नहीं पियादा किसे आलम दीन दे सर ते कुरान रखो अल्लाह तुहानू पहला इमाम ओ अता कीता जांदी आमद काबा जे शहादत मस्जिद जे गल सच्ची है अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब दी सरकार दी आमद काबा शहादत मस्जिद जे अल्लाह तेनों ऐसा पीर अता कीता जिहदा ना चावण नाल शर्म महसूस नहीं होंदी इंजें गल है बाबा अली बादशाह दे ना चावण नाल फखर महसूस होंदा है शियां दे बाहरा इमाम चों पहले इमाम दी बाबा आमद काबा शहादत मस्जिद च अल्लाह ऐसा पीर अता कीता जिहनूं हिंदू मन गए चरणदास हिंदू दा नाम है कबड्डी दा बहुत वड्डा प्लेयर है लोगां बाबा एतराज़ कीता नबी दा कलमा पढ़दा नहीं मुसलमान सड़ांदा नहीं ना तेरे कोल कोई शलै के खांदे ना तेरे को नाल तल्लक रखदे बात वजह क्या है जदा मैदान च वहना है सजा जमीन ते रख के मुस्करा के अदा या कैर अल अदू या वाली अल वली या मदर अल अजैब या मुर्तज़ा जड़ा अली का नौकर बैठा बाबा अल्लाह तुझे जिंदगी करा दा हर मैदान दी ज़ीनत है अली बाबा जी किसे फिकह दे चार इमाम किसे दे छे जेंदे चार इमाम इमाम आज़म इमाम हम्बल इमाम मालिक इमाम शाफी इमाम चार नमाज दी तरतीबा चार पहले आके जी थियात रख के पढ़ो कहीं आके जी थियात रख के पढ़ो कहीं आके जी थियात रख के पढ़ो कहीं आके खोल के पढ़ो इंजें गल है केडा सोहना हुसैन दा आज़ादार बैठे अल्लाह तेनों ऐसे रहबर अता कीते इमाम बारह निज़ाम एक जेड़ा बंदा जागदा बैठा है जमात रू गुंगे दा जिम्मेवार नहीं गज़नफ़र भी अल्लाह ऐसे रहबर अता कीते इमाम बारह निज़ाम एक जेड़ी गल पहले इमाम कीती है उहा छेवें कीती लाला जी जेड़े छेवें उहा बारहवें गल मेरी सच्ची है बाबा अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे मौला हुसैन तुहानू वसदा रखे ते हुसैन दे आज़ादार जिक्र बुलेंदे होए चंगे लगदे ना ते बंदा बैठे ही बाबा चुप होवे ते होवे हुसैन दे जिक्र ते पढ़ाई में फजाइल अली दा ते बंदा हले ही ना खुदा दी कसम इत्थे ताए बोलना वत कबर च नहीं बोलना मैं नहीं पियादा छेवें हुज्जत दा फरमा सरकार पियादे ने जिहड़ा बंदा मेरे डाडे हुसैन दे जिक्र बुले सी वत कबर दी पहली रात उस बंदे दी जबान हरकत ना करे सी उसकी याद या अली बुले सी या अली दे यारां पोतर बुले सी इतना तो ताई ताई करनी इन्ना बाबा जी बाहरा इमाम चू मेरे दिले मैं उस इमाम का तारुफ करावा जैंदा एक दो शहर नहीं एक दो सूबे नहीं जैंदा पूरा मुल्क मकरूज है शमसे इमामत आठवां ताजदार सरकारे इमाम रजा बादशाह अगर इजाजत हो तो इसे अठवें इमाम द मैं कसीदा पढ़ा चाह एक सलवात झिकी पढ़ो कसीदा ऊंचा सुनो नहीं नहीं हालात खराब है ना सलवात ऊंची ना पढ़ो झिके जाए आवाज नाल पढ़ो पढ़िए बाबा जी कसीदा मौला थोड़ी जिंदगी करे मैं एक रिक्वेस्ट अपील करनी है क्योंकि थोड़ा मेहमान आ
हर अच्छे मेजबान का हक बनता मेहमान की हौसला अफजाई कर। मैं ना कोई थोड़े को न्याज मंगता पिया तो ना कुछ मंगता ही हूँ, जो हाथ बदी बैठे हाथ खोलो क्योंकि बाबा इतने बदे आवन तो छोटे हो जाते तो सचिया का दरबार है। लजपाल अली दे वांगो अज भी लजपाल रलाए, कोई समय लगी है बाबा अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे मिंबर हुसैन ते खलो के इमाम रजा बादशाह दा नौकर ऐलान करके ब्यादा है लजपाल अली दे वांगो अज भी लजपाल रलाए, असै अल्लाह जिंदगी हाथा की खैर हो हाथ शाला किसी कमीने का मोहताज न हो। हाथ उचा उचा बोलो हैदरी अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे बाबा जेडे मस्जिद बैठे मौला वस्ता रखने चाचा जी दुआ दे में चिट्टी दाड़ी वाला अल्लाह वस्ता रखे जिंदगी बाबा हाथ चाहो जी सारे दे हाथ बुलंद उचा बोलो हैदरी इधले भी बोलो हैदरी मिंबर ते ऐलान करके खड़ा दान लजपाल अली दे काबेदार अशमुक वेंदा है काबेदार अशमुक वेंदा है इंदे रोजेदार अशमुकदा नहीं जेड़े इमाम रजादी चौखट चो मैन मैं क्या काबेदार अशमुक वेंदा है इंदे रोजेदार अशमुकदा नहीं दिया राती लंगर पे चलदे हैं नहीं गलाजा लंगर रुकदा नहीं देखो हौसला अठवें मौला दा ए अपना सबर भी खा वेंदे और जेड़े कुत्ते ही कु भौंकदे हैं लो कुत्ते भी ये खा वेंदे नसलाबाद हूँ भाई अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे भाई इमाम समान वस्त्र बाबा गल मेरी ठीक होवे मैनु दात देवनी रियाती दात मैं लैनी नहीं। कोई बच्चा सफर जा रही भाईजान तुसा सफर जा रहे हो घर दे तुहानू एक कपड़े दे विच बाबा थोड़े पैसे बन के उन्हां बाजू दे नाल बनना है तो लोगों पुछना है भाई ये क्या है उस कहना जी इमाम जामे ने भाई हिन तो पैसे दे कपड़ा ए निस्बत है इमाम इमाम जामिन दी भाई वजह क्या है इस ते मुश्किल आवनी का ही नहीं लोग आते ने शिया ते ढूंगे न मैं क्या खबरदार असाइय नहीं कर दे आतनु गजन फरफीक लोहार मलगानी वस्ती मिंबर हुसैन ते खलो के ऐलान करके जवाब दे वे मुश्किल टाल रजा हाय हाय ओए ना हाथा दी खैर हो यार अच्छा भाई लाला जी नसलाबाद भाई जिंदगी होगी
गाजी तो रंग लावे बाबा जी हर मजलिस से हर बंदा तो इको जिया नहीं कई पढ़े लिखे ग्रेजुएट तो कई होंगे अनपढ़ कहते पता ही कोई नहीं साढ़े इमाम कितने उन्होंने ना क्या है कई बंदे पूछ सकते गजनफर वीक सान तो समझ नहीं लगी केड़े इमाम दा शान पिया पढ़ता है कहिंदा पुत्र सरकार दी आमद कित्थे होई है और नगरी कैसी है सानू पूरा तारफ करा मिंबर से खलो के उन आजादारां तारफ करा चल वेखे मेरे पास मत दी शान रजा नसना बाद हूं बाबा इस मत दी शान रजा है नाम अली दे नाते है नाम अली दे नाते है नाम अली दे नाते है दरदा नाजर जा वाह वाह थोड़ी जिंदगी करे मैं कसीदा थोड़े नौकर पूरे मुल्क पढ़िया तो मूँ जाकरा वो पढ़िया है वखरा है दो जहान ते रुतबा हुसैन दा ते बाबा वो कसीदा तो अगे शायद तुसा मेरे को सुनियो सी ते हुण मेरा दिल है भाई उस कसीदे ते हाँ बिस्मिल्लाह जिवें हुक्म दिता ने मैं तुहानू उस हस्ती दी बाबा नात सुनावा जैंदी अल्लाह जुल्फां दी कुरान कसम चाहिए अल्लाह जिंदगी बाबा जी उस हस्ती का ना आ बाबा जवाद जैदी वजह तू मालिक फरमाया पूरी कायनात मैं तैं मुहम्मद दी एक अदा दे सदके खल कर छोड़ी और चाचा आख्या बिस्मिल्लाह और आख्यास ओ मेरा सोना जे तैनू ना बनावा पूरी कायनात बनावा ही ना पूरी कायनात भाजन तैं मुहम्मद दी एक अदा दे सदके खल कर छोड़ी तो इजाजत दो तो मैं सरवर कायनात दी नात बना बंदे आदम जी शीयत जाकरन तो नात आंदी है नहीं मैं कह जी मैं सानू आमदी नहीं तुहानू आमदी नहीं सानू ये नहीं आमदी नात मैं सुती नू आ जगह में और मैं कह जी मैं शान उन्होंने ही जैसी जुल्फा दी अल्लाह कुरान है कसम चावे उस मोहम्मद का कितना शान है हैं तो इजाजत हो भाई जन हाथ खुले से तो मैं नात पढ़ सा अल्लाह जिंदगी करी मौला इज्जत दे भी बयान मैं करा रुतबा रसूल दा जबान हले उदा हाथ उठे उचा हच्चा उचा बोलो हैदरी नाला जिंदगी खुदा दी कसम मैं बंदा वेखना किबला जेड़ा खांदा सरवर कायनात दा सदका है बांदा मजलिस हुसैन च ते वाता दा मैनू बोलन नहीं आंदा सर चाओ हलारी सदका रसूल लाइव वाले तेरी जिंदगी करे मौला हुसैन वस्ता रखी एक बारी कैमरा इन चेहरे ते फोकस कर मैं पूरी दुनिया ने विखावा तो सही आज मलगानी बस्ती है सरवारे कायनात की नात पड़ी है कितने बंदे दे चेहरे फुला वांग खिले कितने बंदे दे हाथ उठे सर चाओ नहीं नहीं बाबा मुतमैन ही नहीं खुदा दी कसम है
बाबा जी बिस्मिल्लाह अल्लाह जिंदगी का अच्छा हो भाई जिस हद रसूल मालिक अच्छा ऊंचा बोलो हैदरी है। बाबा मैं मेहनत करा तो बंदा हाथी ना चावे बंदे दी जबान ना हले वत मेरे इतना दूर सफर करके आवन दा मकसद खुदा दी कसम है अपने आप काबू कर पवे हूँ पत्थर रखा जो भी अली अली करे ऐसा शेर पढ़ा केड़ी अजमत सोने कमली वाले दी मिंबर हुसैन ते खलो के गजन फरफीक लोहार आत निशान सुनावे बाबा जवाब अल्लाह जिंदगी कर मौला से हाचा भाई सारे दा थुला नु छा बोलो हाय दरी हा सिंगण मैं खतारफ करावा वे दे जवान नाम तेरा जब जावे अरे कसम मेरे नबी दा गोला मेरे दे जवान नाम तेरा जब जावे अरे कसम मेरे नबी दा मत आखे चाचे दी मेहनत वे अल्लाह जिंदगी कर इमाम ज़मानत रिज़्क़ के हलाल वसीम बाबा तुहाडा क्या इरादा है मैं आख्या खालिक ने अपनी रहमत का जलवा दिखा दिया खालिक ने अपनी रहमत का जलवा दिखा दिया कुल नूर को मिला के मोहम्मद बना दियो तो मैं क्यों ना कहूँ अच्छा हो भाई अल्लाह थोड़ी जिंदगी करे हाथ फुला ऊंचा बोलो हाय दरी अल्लाह साउंड डाले तेरी जिंदगी करे थोड़ी जी होर रंग भर दे मौला तन वस्त रखे वेखे मेरे पास है जिंदगी रंगला वे अगला शेर ही पढ़ा बाबा पूरे मजमे में सारे बंदे तराजियां हिको बंदा इंज बैठा जिमें समान अमान पियो लाला मजले शुरू की थी हले ही कोई नहीं मेरा दिल फिर ओनू ही बुलावा था कि मैं अहमदपुर वाई क्या खत सही उतु सारे बंदे बोले अल्लाह थोड़ी एक साढ़े रिश्तेदार आई ना लोहार तो बाबा गया मजलिस ते तो शामी आया तो घर कहन बहानी ना देवे उन्ना गेन अज खैर का नहीं जाका शल दीसू उन्ना क्यों खैर तो ही हो सके अज मजलिस सोना है तो मुफ्त सोना है उन्ना के हर कोई मुफ्त सुनता बानी का खर्च उस नहीं जाकर खपता रही है मैं चुप रही हूँ अल्लाह तेरी जिंदगी करे अपने आप नू काबू करे मिंबर हुसैन ते खलो के बाबा गल होर करना चाहना गल उस बंदे नाल जिहड़ा जागदा बैठा वेखे मेरे पास इमरान जान जाग वे काफिर समर भाई अल्लाह जिंदगी करे हाल ही समझने लगी सर जाके वेखे मेरे पास है।
ਜਿੰਦੀ ਗੁਣ ਬਾਬਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜ਼ਦ ਮੌਲਾ ਵਸਦਾ ਰੱਖਣੇ ਜੀ ਵਤ ਪੜਾਂ ਜੀ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਅੱਜ ਅੱਗੇ ਸੁਣਦੇ ਆ ਸੇ ਬਾਬਾ ਭਾਈ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲੇ ਪੁੱਠੜੇ ਜਵਾਨ ਹੋਏ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਇਹ ਵੇਖੋ ਉਹ ਦੀ ਜੁਰਤ ਬਾਬੇ ਦੀ ਜੁਰਤ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਥੱਲੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਹੱਥ ਚਾਓ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਵਸਦਰ ਕੇ ਮਾਲਿਕ ਤੋਂ ਟਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਮਿਲ ਪਿੱਛੋਂ ਮੇਰੇ ਦੋ ਭਰਾ ਬੈਠਣ ਭਾਈ ਅਲੀ ਅਬਾਸ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਅਖਤਰ ਰਫੀਕ ਲੋਹਾਰ ਅਤੇ ਇਸ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਅਤੇ ਇਹ ਆਇਆ ਨਵਾਂ ਹਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਸੋ ਬਾਬਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਂ ਜੋ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕੋਈ ਅਸਾਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਖਲੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹੀ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜਵਾਦ ਔਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਦਿਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਥੱਕਾ ਬੈਠਾ ਹੱਥ ਚਾਓ ਇਹ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਆਹ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਮਿਲੇ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਅਸਾਂ ਏਡੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਟੁਰੇ ਹਾਂ ਲੰਗਰ ਕਿਦੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਵੇਂ ਉਤਾਹ ਵਾਲੇ 'ਚ ਬਾਬਾ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਖਲੇ ਹਾਂ ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਤੁਸਾਂ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਵਾਇਆ ਫਿਰਾ ਮੈਨੂੰ ਛੋੜ ਹੀ ਵੰਜਣ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਾ ਛੋੜਨ ਬਾਬਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋ ਕਿਵੇਂ ਆਖਿਆ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਿਲ ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਸੂਰਤ ਯਾਸੀਨ ਦਾ ਦਿਲ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦਾ ਦਿਲ ਬੇ ਆਲਾ ਨੁਕਤਾ ਇੱਥਾ ਗਜ਼ਨ ਫਰਫੀਕ ਲੋਹਾਰ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਇਮਾਮ ਪਿਆਦਾਨਾ ਨੁਕਤਾ ਤਾ ਤੁਲਬਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦੀ ਬੇ ਆਲਾ ਨੁਕਤਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਅਬ ਨਬੀ ਤਾਲਿਬ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਪਿਆਦਾ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਂਗ ਖਿਲ ਗਏ ਹੱਥ ਚੌਚਾ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਾਨੇ ਉਲਾਲੇ ਹੱਥ ਮੱਕੇ ਗਏ ਉਹ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਾਨੇ ਉਲਾਲੇ ਹੱਥ ਮੱਕੇ ਗਏ ਉਹ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਾਨੇ ਉਲਾਲੇ ਹੱਥ ਮੱਕੇ ਗਏ ਉਹ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਆ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਉਹ ਵੀ ਗਜ਼ਨਫਰ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਗਜ਼ਨਫਰ ਉਹ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਚਿਰਾਗ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਚਿਰਾਗ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤਾਸੀਰ ਦੇਵੇ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਪਿਆਦਾ ਦਿਲ ਕੁਰਾਨ ਪੂਰੇ ਪੂਰੇ ਸਮਰ ਵਿਰਾਜ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਪਿੱਛੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੀ ਮੌਲਾ ਦੁਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖਾਲਿਕ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਦਾ ਇਹ ਜੋਹਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰਜਾ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ ਉਹ ਜੋਹਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇੱਕ ਸੂਰਜ ਰੋਕੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਦੂਜਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਮਲਾ ਤੂੰ ਪੀਰ ਅਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਨੌਕਰ ਸਮਝ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਦਿਲ ਵਾਹ ਵਾਹ ਨਸਲਾਬਾਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ
वड़े फजाइल दा मालिक अली से अली दे पुत्र दा कफन कोई नहीं धी दी चादर अब मैं नौ कर अल्लाह तुहाडा पुरसा कबूल फरमा चाचा जी मैं नौ करा करबला दा मैदान 71 दा जनाजा चावण आला हुसैन शिया त शिया रहा सुनिए त सुनी रहा गयूरे इज्जतदार एक गल का जवाब दे जाए 71 का जनाजा चाहे दीगर दे टाइम जनाजा चावण आला कोई बच गया अल्लाह बुजुर्गों के दर्जात बुलंद फरमावे चाचा जी ओ पर्दियां 10 मुहर्रम दीगर दे टाइम बतूल दे पुत्र दी हालत केड़ी आ हर बंदे दा मसीह में वार ही नहीं पुरसा कबूल जेड़ा लोगों बाजे कफन हाय जेंदा कफन कोई नहीं बाबा जवाब कफन पिया देंदा है जेंदी चादर काई नहीं शाम है चादर हाय छोड़ दिता बाबा करबला दा मैदान कब्जा तलवार ते मत्था रख के बैठा दा कोई हे मेरिया भेणा दे बुरके बचावे आवाजा दा कोई हे जड़ा नबी दी नवासियां दी चादरां बचा चाचा बुजुर्ग कहे सुनिए 70,000 जिंदा सरदार है ना जिंदा आ मेरे करबला दे मैदान तू परवाज भी अगरे ना जाए दे कन्ना ते आवाज आया हाय ओ गरीबी अचानक आमिर दे कदम रुक गए साथियां पूछे रुक क्यों गिया हकल मार क्या दया और वेखो नैन वादा जंगल है कोई कला गरीब है जनू 9 लख मारन हाय ओदे ते छुड़ावण आले कोई नहीं बाबा जमीन है करबला ते जेड़े करबला दे ज़हरन गवाही दे सन मकाम ज़ाफर जिन है बाबा इन्हें आमिर सत कदमा ते आया दुवे हथ मथे तरह क्या दा सलाम अलैका या अयो हल मजलूम आवाज आंदा दुनिया दे जुल्म दा निशाना मेरा सलाम इन्हें कब्जा तलवार तू मथा जा गया दे अलैका सलाम आ मेरे जले आमिर ना सुनया जिसम लड़दा शुरू होया हकल मार क्या दा गरीब मेरे ना तू किवें वाकिफ है इमाम दा आवाज आंदा तू ना दी गल करे ना आखे त मड़ सावा टुरदी बाकी दरवाजे ते धी केड़ी गल की इन्हें 7 कदम पीछा हट गया हकल मार क्या दा एडे दावे जो करे ना तू कोई मदीने आला हुसैन है सैयदा दे मैनू सुजान ओ पुत्रा मोया हुसैन नौकरा बाबा एक मंजिल बताओ तो मैं वैन पढ़ा
ਉਹ ਵੈਣ ਪਣਾ ਜਿਸ ਤੇ ਕਰ ਬਲਾ ਲੈਂਦੀ ਮੁਹਰ ਜਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਬਤੂਲ ਦੇ ਬਾਗ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਇੰਨੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਗਿਆ ਦਾ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਆ ਅੱਜ ਤੇ ਤੂੰ ਸਜ਼ਾ ਫਿਰ ਦੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਵੰਜਣਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਕੀਵੇਂ ਵੰਜਾਂ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਬਰਛੀ ਖਾ ਗਈ थोड़ा भई आवाज बतावें मैं वैन पढ़ा इमाम फरमाया टुर वहीं तेरे इंतजार है जाफिर पुत्र नु सेरा नहीं पाया आदम मौला किवें वन्या तुहानू इस हाल छोड़ के इमाम फरमाया टुर वंज मेरी निभ वैसी टुर पिया मेरी थाए हालत जाफिर दी केड़ी हालत है इन्हें पुत्र दा सेरा जा गया आसमान आले पासे वे क्या दे करीम अल्लाह आज दा वादा ओदे दा वादे झूठे नाल या अचानक हौले हौले आवाज आया हायो गरीबी जाफिरा दे कौने जेड़ा गुरबत दे हो के देवण आला हकल मार के आदा तेरे चाचे दा पुत्रा ना मेरा आ मेरे आदाया मेरे कई मजबूरी आवी ना भी आवना मेरी खुशी है बस समणी करना है आज तेनू पता नहीं मैं पुत्र नु सेरा पावना है उसले आमेर मुंह ते मातम कर के आदा भा लावा तेरे पुत्र दे सेर आवाजां दे करबला च मैं गाने आले मरींदे डिठे सेर रुल गए जाने त्रुट नहीं आता रोमन आद कौन गरीब है जी जानते एडी लुट पै गई है हकल मार के आद होर कौन वे तेरा पीर हुसैन पीर हुसैन का नाम आया सेरा ढह पिया है इन्हें बिरादरी के सामने हाथ बन के आदा मेरी कोई शादी नहीं ठुर वजो मैं पिया वाया ना कर बला इदू जाफिर तुरया इदू आमिर तुरया है बाबा जी जदा सतारवें कदम ते गया उसने जाफिर मिट्टी ते बैठा है हकल मार के आदा आमिर जदा तू गया वे शबीर की केड़ी हालत आई उसने आमिर मिट्टी ते बैठा है आमेरा था जदा मैं पहुंचा ओदुए प्यो ते थी वो बाबा मौके मजलिस करबला दे मैदान च आया सत कदमा ते आया दुए हथ मथे ते रखे हकल मार ज्यादा बतूल दा पुत्र जाफिर दा सलाम होवी इमाम फरमाया उ वेले आया जदा मेरे बाग ते लुट पै गई है हकल मार ज्यादा हा क्या ते हो क्या गया है तेरी तसा फिरावा दिया उसने शबीर मातम कर गया दा है क्या जवाब दे मैं तेरे लाल खुस गया मेरा लुट पै गई अजय गल्ला पिया करेंदा या जमीन हली है शबीर सजे डिठा कोई अक्स नजर आया बाबा जवाद गरीब खबे डिठा है अचानक शबीर पड़िया इन्ना लिल्ला जाफिरा दे मौला हुण क्या होया जिन्हें मातम करना शबीर मातम शुरू कीता है उच्चा वैन करके रो रो के प्यादा है